अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ हिना और आप देख रहे हैं माहम्स किचन। आज हम बनाने जा रहे हैं जिंगर बर्गर। इसके लिए हमें चिकन चाहिए 1.5 किलो। इसके लिए हमें चिकन थाई का पोर्शन चाहिए, उसको हमने सेलोफेन में रैप करके हैमर करना है। इसी तरह हमने सारे स्लाइसेस को बेलन के साथ हैमर कर लेना है। चिकन को डिप करने के लिए हमें बड़े बाउल में पानी चाहिए, 2 चम्मच नमक के और 1 प्याली सिरका। अब इस पानी में सिरका और नमक शामिल कर दें। अब इसमें सारे पीसेस को हम डिप कर देंगे 10 मिनट के लिए। दस मिनट के बाद हम इस पानी से चिकन को निकाल लेंगे। आइए देखते हैं कि इसकी मैरिनेशन के लिए हमें क्या चाहिए। लहसुन अदरक का पेस्ट 2 टेबलस्पून, नमक 2 टेबलस्पून, सुरख मिर्च पाउडर 3 टेबलस्पून, चिकन पाउडर 2 टेबलस्पून, सिरका 3 टेबलस्पून, सोया सॉस 3 टेबलस्पून, चिली सॉस 3 टेबलस्पून। अब इन सारे मसालों को चिकन के ऊपर कोट कर देंगे। अब इसमें सॉसेस ऐड कर दें। अब इस सब कुछ को मिक्स कर लें। चिकन की कोटिंग के लिए हमें चाहिए 2 किलो मैदा, 1 टेबलस्पून सुरख मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून नमक का मैदे में मिक्स कर दें। नमक और मिर्ची डालकर हम मैदे में अच्छी तरह से मिक्स कर दें। मैरिनेटेड चिकन को मैदे में डालें। मैदे को चिकन पर अच्छी तरह से कोट करें। चिकन को मैदे की कोटिंग के बाद चिल्ड वाटर में डाल दें 2 मिनट के लिए। चिकन को पानी से निकालकर मैदे में डालें। चिकन को मैदे में अच्छी तरह से कोट करें।
फिले अब फ्राइंग के लिए रेडी हैं। घी को अच्छी तरह से गर्म कर लें और इसमें फिले डालें। फिले को डीप फ्राई करें। फिले को 3 से 4 मिनट के बाद टर्न करें ताकि उसकी कोटिंग ना उतरे। फिले गोल्डन फ्राई हो चुके हैं, अब हम इन्हें डिश आउट करते हैं। फिले अब स्टफिंग के लिए रेडी हैं। स्टफिंग के लिए हमें चिकन फिले के अलावा मायो गार्लिक चाहिए, बंद गोभी क्रश्ड और साथ में हमें चीज़ स्लाइसेस चाहिए। बर्गर बनाने के लिए हम सबसे पहले बन गरम करेंगे। बन के ऊपर हम सबसे पहले मायो गार्लिक सॉस लगाएंगे। अब इसके ऊपर चिकन फिले रखेंगे। फिर इसके ऊपर बंद गोभी लगाएंगे। इसके ऊपर चीज़ स्लाइस रखेंगे। अब बन के दूसरे हिस्से पर मायो गार्लिक सॉस और चिली गार्लिक सॉस लगाएंगे। क्रिस्पी फिले के साथ जिंगर बर्गर रेडी है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।